वेलकम टू माय चैनल रिहान सुपर टेक एनजी गैस। कैसे हैं सब? ठीक है, खैरियत से हैं। गाड़ी की मिसिंग थी जी, गाड़ी की मिसिंग की एक कोयल ख़राब हुई है। ये कोयल, ये देखें, ये चेक इंजन लाइट इसमें शो हो रही है गाड़ी में। ठीक है, तो अभी मैं इसको, इसमें जो है मैंने ODB2 मीटर लगा दिया, स्कैनर ODB2 स्कैनर लगाया ये मैंने इसमें अभी, और मैं इसको भी चेक करता हूँ। ये देखें, मैंने ODB2 ओपन किया, ODB2 स्कैनर ऑन किया, तो ब्लूटूथ में जाएंगे और यहाँ पे ODB2 को स्कैन करेंगे। कनेक्टेड हो गया। अब ये QC इसको करेंगे और अब हम इसमें से फिर स्कैन करेंगे फॉल्ट कोड। ये देखें, इसके अंदर जी सिलेंडर 1 का मिस फायर है और सिलेंडर 2 का मिस फायर है। इसको भी हम चेक कर लेते हैं कि सिलेंडर 2 का मिस फायर क्यों आ रहा है। तो चलते हैं गाड़ी के बोनट की तरफ, तो बोनट को ओपन करते हैं, तो यहाँ से चेक करते हैं कि इसमें क्या इशू आ रहा है, कि कौन सी कोयल ख़राब हो रही है। ठीक है, अभी देखें यहाँ पे चेक इंजन लाइट भी शो हो रही है। तो चेक इंजन लाइट तभी आ रही है कि एक कोई या तो कोयल में इशू है या कोई इसका एक इंजेक्टर ख़राब है। दोनों में से चेक कर लेते हैं। पहले कोयल को चेक करेंगे कि आया कि कोयल का इशू है या इंजेक्टर का इशू है। चलते हैं, गाड़ी को ओपन करते हैं चल के। ठीक है, अब हुई है ये कोयल, तो ये इसमें जो है चाइना की कोयल डली हुई थी। तो ये सी हुंडई किया थी 2.4 2015 मॉडल है। तो इसकी ये मैंने कोयल उठा के अभी इसके अंदर जेन्युइन कोयल डाली हैं हुंडई किया की, ये मुझे यूज़ में मिल गई हैं अच्छी। तो एक गाड़ी की ये मैंने लेके भी चारों चेंज कर दी हैं। तो इसकी एक कोयल ये ख़राब हुई थी, तो इसका वही जो एरर दे रहा था, तो इसका मिस फायर का, मिसिंग का, तो ये मैंने क्लियर कर दिया और ये लगा दिया। कभी भी निकालना है, इसके निकालने के लिए क्लिप को आराम से ऐसे ऊपर की तरफ पुश करेंगे और फिर यहाँ से पुश करके इसको यहाँ से पुश करेंगे और ये ऐसे करके निकाल लेंगे। लगाने के लिए पहले इसको लगाने, फिर ऊपर से इस क्लिप को बिठा देंगे। ठीक है जी, ये कर देंगे। ये कर लिया और इसके मैंने 3 कोयल ये तीनों निकाल दी हैं, तीनों चेंज कर दी हैं। ये देखिए जी, ये कंडीशन थी कोयलों की, और ये चाइना के कोयल थे। ये तीनों मैंने निकाल लिए। स्पार्क प्लग लाए, लेकिन स्पार्क प्लग इसके सेम नहीं है। ये बस हो गया। पहले हम मिल्क शेक तो पी लें भाई। ये हमारे जो हैं ब्रदर हैं, ये हमारे लिए मिल्क शेक बना के लाए हैं। ये मजदूरी में मिल्क शेक है मेरी। वो गर्मी बहुत ज़्यादा थी, इस वजह से हमने सोचा कि काम भी साथ साथ कर लें। ये देखें, अभी ये चाइना का, ये भी जो निकला इसमें, ये चाइना के हैं। ये चाइना के डाले हुए थे उन्होंने, तो तीन डिफरेंस है। ये एक चेंज हो चुका ऑलरेडी, पहले भी इसमें तीनों डिफरेंट कलर के। चौथा की तरह, लेकिन ये इसको लगाने के बाद तो उससे पीछे करके मेरे भी साथ इसके जो है कोयल लाजिम चेक कर लें कि ये क्लियर आने चाहिए, ये इसके कनेक्ट सही होने चाहिए। इसके लाजिम स्टार्ट करने से पहले इसको चेक कर लेंगे। तो अभी जाते हैं, इसको स्लफ लगाते हैं, स्लफ लगा के चेक करते हैं कि इसमें क्या कंडीशन आ रही है, वाइब्रेशन तो नहीं है। तो गाड़ी में चेक इंजन लाइट भी देखेंगे, पहले चेक इंजन लाइट गई है कि नहीं गई। करके स्टार्ट करें आप। ये मेरा मिल्क शेक गिर ना जाए, इसको तो थोड़ा मैं इधर रख देता हूँ नीचे की तरफ। नीचे ज़रा स्टार्ट, बिस्मिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, गाड़ी के अंदर कोई वाइब्रेशन नहीं है। एक्सीलेटर देना। थोड़ा वन है जी।
हाँ जी, मैं फैन ऑन करता हूँ, एसी ऑन करता हूँ। ये भी चेक इंजन लाइट किधर है? चेक इंजन लाइट चली गई है लेकिन चली स्टार्ट पे गई नहीं है। आ रही। हाँ नहीं, बस स्टार्ट अभी पे आ आनी रही है है लेकिन स्टार्ट वो। करने के बाद नहीं आ हाँ रही। नहीं आनी चाहिए, वैसे ही है। चेक इंजन लाइट नहीं है जी, वो चली गई। पहले इस पर कंटिन्यूस चेक इंजन लाइट भी आ रही थी। ठीक है, एसी ऑन करें, एसी ऑन करें। वो तो कुर्सी की वजह से होती है। एक्सीलेटर दें थोड़ा, एक्सीलेट करें गाड़ी को। ठीक है, बस ज़्यादा नहीं दो। ठीक है जी, ये सेट हो गया। ये इसका मसला था। Thanks for watching. If you like this video, please subscribe, like, comments, and press bell button for get more informative videos.